स्वागत है जी आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी अच्छे होंगे। राम राम भाई सारे भाई है ना। तो भाई आप सभी इतना प्यार दे रहे हो और भाई आप सभी की इतनी ज्यादा कमेंट आ रही थी कि भाई टोचन किंग के टायर जो है अपने वाले बिग वाले जो है भाई दिलों की धड़कन में डाल दो। उस बेचारे में भाई छोटा टायर क्यों डाल रखे, इतने दिन हो गए भाई। तो भाई आपने भी आप सभी इतनी ज्यादा कमेंट जो है सारी पढ़ी भाई, रिप्लाई में कर नहीं पाता। आपसे पता है भाई सारी चीजें अकेला संभाल रहा हूँ तो रिप्लाई नहीं कर पाता। जिस दिन कोई बड़ी एडिटर मिल गया, हर वीडियो एडिट करने लग गया भाई घर बैठ कर, उस दिन तो आपसे रिप्लाई भी कर पाऊंगा। और भाई टाइम थोड़ा इशू हो रहा। तो आज दोनों ट्रैक्टर भाई खेत में ले आए। ये अपना टोचन किंग खड़े आप सभी का, वो अपना दिलों की धड़कन खड़े आप सभी का। तो भाई पहले इसके नीचे जैक लगा लेते, फिर उसके नीचे जो उसमें टायर हैं जहाज वाले वो तो डाल देंगे भाई टोचन किंग में, और जो भाई टोचन किंग में टायर हैं वो डाल देंगे दिलों की धड़कन में। और जल्दी जल्दी कमेंट कर दो पहले ही कौन से लुक कैसी निकल होगी, जोंडेर की अच्छी लुक निकल होगी या स्वराज की। मेरे हिसाब से भाई स्वराज जो है आगे थोड़ा ज्यादा ऊंचा हो जाएगा, फिलहाल थोड़ा लेवल में है तो ऊंचा भी ये बड़े टायर है उससे थोड़ा और ऊंचा हो जाएगा, और जोंडियर जो है भाई थोड़ा नीचा हो जाएगा। तो देखते हैं भाई क्या सीन रहेगा। आपसे ये बोलने पर ये वीडियो बनाने लग रहे और स्पेशली खेत में आए जहाँ पे साइलेंट आपसे सारी चीज समझ में आए और भाई क्लैरिटी आए। सूर्य देवता हमारा ऊपर तो रोशनी दे रहा बढ़िया। तो चलते हैं करते हैं काम। लो भाई पहुंच गए लोकेशन पे। ट्रक भेज करते हैं परली साइड, और परली साइड से जो भाई रोशनी बहुत अच्छी आ रही। और फिर यहाँ पे करते हैं टायर चेंज कर दो यहीं पर टायर चेंज करेंगे भाई। ट्रैक्टर का करता बंद। शांति पकड़ भाई टोचन किंग शांति। अब तेरे में कुछ नया होने वाला है यार। डावी कलर बढ़िया बस है एक नंबर लग रहा। अब इसका जैक जो उतार लो, पता इसके खोल लेंगे। एक टायर से खुला, एक टायर उससे खुला लगा। लो भाई लास्ट टाइम जो है आप सभी टोचन किंग की अपने की लुक चेकआउट कर लो। कैसी लुक फिलहाल ट्रैक्टर की आ रही है, देख लिया आप सभी ने। और एक बार भाई अपने दिलों की धड़कन जो अपनी को काफी टाइम बाद जो है बाहर निकल के आया बागड़ बिल्ला ये, तो इसकी लुक चेकआउट कर लो कैसी लुक आ रही है। थोड़ी देर बाद उल्ट पुल्ट होने वाला है इसका जो मामला। अगले वाले टायर है वो उसमें जाने वाले हैं और इस वाले जो हैं इसमें आने वाले हैं। थोड़ी देर में पलट के घेर देंगे सिस्टम ना। 3-4 जने हम ये गेम घुमा देंगे, ऐसा बना देंगे इसने भी। ये टायर डाल के देखते हैं स्वराज को ये टायर पसंद आएंगे या नहीं आएंगे। और भाई टोचन को देखते हैं ये टायर पसंद आएंगे या नहीं आएंगे। जो ये इसमें जच के तो इसके लिए ये डाल देंगे, इसमें जच के तो यहाँ डाल देंगे, या फिर कोई नया पैटर्न आएगा तो वो लेके आएंगे जल्दी। तो एक सेकंड रुको, जैक लगा ला। लो भाई जैक जो हमने टोचन के नीचे लगा दिया। और नट बोल्ट जो भाई सारे ढीले बता रहे हो भाई, क्योंकि भाई हमने मशीन के साथ टाइट कर थे। ये टेढ़ी यार रुझा मैं करूँगा काम इसका। और यहाँ पे जैक लगा दिया। आप सभी थोड़ी देर टाइम लैप एंजॉय करो। कोई सा कैमरा में इतना नहीं आता। ये स्टैंड लगा दिया मैंने आप सभी के लिए, और थोड़ा हाथ टाइम लैप आप सभी मुझे पता आप टाइम लैप में परेशान हो जाओ, क्योंकि कोई बोलता नहीं कुछ समझाता नहीं। तो भाई कोई थोड़ा सा एडजस्ट करो, आप टाइम लैप ले। उसके बाद जो आप सभी दिखाते हैं लुक चेकआउट, थोड़ी देर का वेट करो। लो भाई नट बोल्ट जो इसके ढीले कर दिए और बाहर निकाल दिए। अब टायर को बाहर निकाल रहा है, ये आएगा तो ये जाएगा। हाँ करता काम वही जो तो बताता है। नहीं जैक कर पड़ जाएगा। ओ नो नूनी अकेले के बस खाने भाई आलो वजह भाई जाओ रे जाओ। अपनी साइड तक घुमा। जाएगा स्वराज में। मुझे मुग्धा कैसी लुक आओगी स्वराज की? एक नंबर। आपसे ये भाई जल्दी से कमेंट कर दो स्वराज की अच्छी लुक आओगी, टोचन किंग की अच्छी लुक आओगी, दोनों की बढ़िया लुक आओगी। हाँ एक नंबर की लुक आओगी भाई इंटरम स्वराज की। क्या भाई AK-47। लो भाई जरा जर के साथ AK-47 के साथ इसकी इसके ने भी 10 मिनट में खुला का मजबूरी है इसकी मजबूरी है खुलना। चल रहे हो यार निकल रहा भाई।
खुल गया खुलना सारे ने पड़ेगा आगे टेमा करने का हां भाई सुना वो दी बरे यार राडी ये ले कर दे कितना है भाई क्योंकि तारे वाला भी था सुना तो किस पे पॉइंट चलेगी हैं कौन ले बोलो ना देखे घुमाई बचा ले रे बिल्कुल डेरा को नहीं बने साउंड ना सुन दे चेंज कर ले इन्हें अब तो ही पता नहीं है ना ओए लोग फिट है रुक जा बस। घुमा दे कड़ी घुमा दे आगे घुमा दे पीछे घुमा दे घुमा दे ओ पीछे ले आगे अपने पड़ेगा नहीं और ले बेटा बस उतार ने जाइयो चल भाई रन में जाएंगे इसमें भी जाएंगे बीबी के लमड़ा मशीन लागने देंगे पूरा होगा नहीं चला होगा 19-21 का फर्क है कति दोनों टायरा में थोड़ा ये ऊंचा हिस्सा है और है। नहीं यार इतना फर्क कड़ा है बट जैक की उससे ले जा फिर ना तुम बराबर है दोनों भाई और है टायर जो जगह होगी एक टायर भाई गाल दिया टोचन किंग में दूसरा एक टायर गाल देंगे सबराज में देख भाई रामदेव मेहरबान जा रहा हूँ लो भाई स्वराज में भी एक टायर डाल दिया हाँ भाई लो भाई आज लुक चेकआउट करो एक साइड तो भाई इसमें डाल दिया स्वराज वाला टायर जहाज वाला एक साइड जो भाई लकीर वाला छोटा टायर जो बना है मोस्टर टायर जो इसमें डल रहा था वो डल रहा यही सेम लुक सब देखो इसकी देख लिया अपने लुक देखो स्वराज की रीच है भाई दूर तो लेना पड़ेगा अंदर भी कैमरे में इसमें सेम काम हो रहा एक साइड जो है टोचन किंग वाला टायर डाल दिया और साइड थोड़ा नीचे हो गया भाई देख रहे फर्क है टायर ऊंचा है ये टायर ऊंचा है हल्का सा देख गेले फर्क हो गया ऊंच नीच का भी हल्का फुल्का उसका फर्क इतना कौन है फिर ये ऊंचे पे है लाले ना फर्क है लो भाई इसकी और देखो लुक चेकआउट आप एक साइड जो इसमें पहला था इसमें नया डाल लिया और इसमें वो पहला था इसमें यो नया डाल लिया तो एक बारी चला के देखो फिर अगर है ना तू चेंज करके देखेंगे चेंज करके देखेंगे कोई नहीं चेंज करके देखेंगे फिर ही चलाऊंगा आगे ठा के चलाऊंगा जोंडियर ने तो है ना चौड़ा इसकी ज्यादा है भाई ना बाकी भाई का सारी इसमें भी नहीं भी चले रहे हम तो भाई कर देखेंगे बाकी कर देखेंगे पहले फिर चेंज कर ले और इसने ठे नेशनल मुझे तू इन्हें सर कुआ दे रहा इसको और भाई टायर खोल ला और फिर मिलते हैं आपसे बीता न्यू लुक के साथ देखो ना तूने दोनों रेंट पे चला इसके नट तो आसानी तो खुला हाय हाय अडास कराएगी सारे आगे और इतनी वाला काम मोटर का दिखाइए रुक जा राम तो प्रधान रेटा रहे हैं टाइट कर लेने लो भाई तो में जो है टायर जो है कंप्लीट डल लिए लुक चेकआउट आपसे भी तभी करवा दें साथ में करवाऊंगा तो बाकी इसमें और डाल रहा है फिर देखते हैं कौन सी की बेस्ट लुक आ रही है दोनों की बेस्ट आओगी भाई दोनों की बेस्ट आओगी भाई दोनों की स्मार्ट बॉय हो जाएंगे स्मार्ट बॉय ये रोलर का टायर
और वो एकदम इसको लाग चलो इतना पड़ता कौन है इतना थोड़ा जी दूर है उधर रेटा चोखा ले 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 कर अपने करता है। लो भाई दोनों ट्रैक्टरों में टायर डाल दिए, हाथ हाल देख लो क्यों लिया, बढ़िया काले हो लिए, घर जाके दो होंगे सब चेक कर लो, चेकआउट झुंडी दिखा दे भाई देखियो, और अगर काम चला कर देख लो मोटा। सारी स्पोर्ट्स फ्लैग है पुतली न जाए थी इसकी तो मजा आएगा भाई इंटरम तो हम सिला होगी तो ठाना नहीं भाई रिटायर हो सुना बाकी क्यों चला के देखेंगे सुना तो भाई सोचो तो इसलिए नचाओ सुना नचाते नहीं सुना वो अब नचा दिया नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। हाँ क्योंकि उसका भाई सिस्टम पीछे तो हिला है और अब ना स्पोर्टी पूरी दोबारा के रिव्यू हिला है। लो भाई टोचनी की ट्राई लेके देख ली, नचा का देख लिया, ठा का देख लिया, गेर मार का देख लिए, अब इसकी बारी है ना नचाना मैं भी चला के सुने और रुक चेकआउट करवाने यो सिर्फ प्यार से चलाना है, दूसरा नचावे खुद नचदा। लो भाई दोनों ट्रैक्टर लुक चेकआउट करो, टोचन किंग और स्वराज दोनों मिला खड़े कर दिए बिल्कुल। टायर देखो क्या डिफरेंस है भाई, हल्का हिसाब लाओ तो इसी भी ऊपर लगा है, अरे हिसाब लाओ मतलब बराबर सी है यार टायर, 19-21 का फर्क बस हल्का फुल्का। दोनों ट्रैक्टर का चल गया भाई कति नई लुक होगी, नए टायर हो गए धनुआ में, मजा आ गया ना तो पूरा।
ये भी दबाई घर पर लेके चला। लो जी टोचन किंग भी हो गया रेडी, जहाज के टायर डाल दिए मेरे वीरो, चलते हैं घर पर। सवाज जो है जालिया अरे अंदर लेगा और अब सॉन्ग के साथ चलते हैं। सॉन्ग सुना दूं मोटा सा लो भाई दोनों ट्रैक्टर खड़े कर दिया घर पर। पापा बोले इसको बाहर खड़े कर दो, मतलब पीछे जो सुबह इसका काम है टोचनिंग का, और स्वराज को आगे खड़े कर दो और एनाकोंडा को इस तरह खड़ा कर दो। मानो भाई पूरी खड़े रही भाई यार इंटर मिल रहा